अस्सलामुअलैकुम। टोयोटा यारिस है जो कि कंप्लेन में आई है कि यार इसमें जो एक स्पैनर बना हुआ है मीटर में, एक ये लाइट आ रही है और चेक इंजन लाइट और उसके साथ साथ वीएससी की लाइट भी ऑन है। तो ये चीज़ हम कंफर्म तो कर लिए कि इसमें ये लाइटें आ रही है। देखें गाड़ी स्टार्ट है और गाड़ी में हल्की सी मिसिंग है जो कि आपको वीडियो में दिख नहीं रही होगी, लेकिन मुझे फील हो रही है स्टीयरिंग में। वो गाड़ी जो है ना एक हल्की सी जर्क मार रही है और एक्सीलेटर भी जब मैं दे रहा हूँ बिल्कुल पूर एक्सीलेटर है, जैसे कि एक जानदार एक्सीलेटर लेनी चाहिए, उससे एक्सीलेटर नहीं है। मैं आपको दिखाता हूँ इसका साइलेंसर जो कि अभी ये गाड़ी स्टार्ट है और आप ये देखें कि मिसफायर जैसे जो एक साउंड आता है साइलेंसर से, वो एग्जॉस्ट सिस्टम से वो मिसफायर वाला साउंड भी आ रहा है। अब इसमें लगाते हैं स्कैनर। हमने लॉन्च X431 में कनेक्ट किया जिसमें हमारे पास कोड आया P0102 मास एयर फ्लो करंट लो। दूसरा कोड है C1264 इजेक्टर VSV माल फंक्शन लो, और इसी तरह पेंडिंग और हिस्ट्री में कोड थे। इसका बोनट खोल के जो हमने देखा तो इसमें इजेक्टर का कनेक्टर था वो भी इसके साथ कनेक्ट लगा हुआ था, और जो उसके साथ साथ आपका मास एयर फ्लो का कनेक्टर था वो भी हमने इंस्पेक्शन करी, वो कनेक्टर भी सही लगा हुआ था। तो कस्टमर से हमने पूछा तो उसने बोला मैंने इसका इंजन निकलवा के इसका बॉडी का काम करवाया था। तो इसका बॉडी का काम करने के बाद ये मसला आया है, तो ये गाड़ी मेरे पास लेकर आया था। तो इसमें सारे कनेक्टर मैंने जब देखे, सारे इंस्पेक्शन करके देखी कि सारे कनेक्टर अपनी जगह पे लगे हुए थे। इसमें जो मेन मसला निकला हमें, जो अंदर वाला फ्यूज़ बॉक्स है उसमें एक फ्यूज़ था 15 एम्पेयर का, जो कि मैं आपको बताता हूँ इसके फ्यूज़ डायग्राम से, ताकि आपको भी अगर ये प्रॉब्लम आया तो आप इसको ईज़िली ये फ्यूज़ चेंज करके अपने मसले को हल कर सकते हैं, ना कि आप जाके 10-15 हज़ार रुपये ख़र्च करें। तो इसमें आप देखें कि ये फ्यूज़ डायग्राम जब आप उठाएंगे तो इसमें ये EFI नंबर 2 का जो 15 एम्पेयर का फ्यूज़ है, ये बेसिकली वो फ्यूज़ है कि जो इजेक्टर और मास एयर फ्लो को वोल्टेज देता है प्रॉपर। अगर ये वोल्टेज 9 या 10 भी देगा तब भी ये कोड देगा। तो ये प्रॉपर जब वोल्टेज देता है तो ये मसला हल हो जाएगा। हमने इसको फ्यूज़ चेक करने के बाद हमने इसको चेक किया कि भाई ये फ्यूज़ चेंज करना पड़ेगा। हमने चेंज करा तो हमारा जो मसला था अल्हम्दुलिल्लाह वो सॉल्व हो गया है। जो आप देख सकते हैं तो मैंने गाड़ी स्टार्ट कर दी है। इसमें जो लाइट्स वगैरह आ रही हैं, ये लाइट्स तब तक मैं क्लियर नहीं करूँगा तो नहीं होगी, और उसके साथ साथ जिसमें मिसिंग थी खत्म हो गई और एक्सीलेटर भी फुल जानदार हो गया है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।